गाइस वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं सुनील और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल साउट ऑफ सुरेश। तो आज हमारे पास में एक टाइमिंग चेन का किट है। आप देख लीजिए मेरे पास में एक हीरो की टाइमिंग चेन का पूरा किट है। तो इसके अंदर लगभग टाइमिंग चेन का पूरा सामान आ जाता है, ये हीरो कंपनी का इसलिए। तो आज हम पता करेंगे, जब हमारे पास में हीरो की 100cc बाइक होती है उसके अंदर हम टाइमिंग चेन लगवा देते हैं और बार बार टाइमिंग चेन की आवाज़ क्यों आ जाती है और किस कारण के लिए आती है, उसको कैसे सही होगा और कितना हम इसके अंदर पार्ट्स चेंज करेंगे तो आवाज़ नहीं आएगी और कितना करेंगे तो आएगी। तो ये वीडियो हम आपको बताने जा रहे हैं। इसी यहाँ पे बाइक के अंदर मैं फिटिंग नहीं करूँगा, यहाँ पर ही आपको दिखा देता हूँ कि कौन सी चीज़ को चेंज करते हैं और किस तरह से फिटिंग करते हैं तभी आवाज़ नहीं आएगी। तो करते हैं वीडियो को शुरू। वीडियो अच्छा लगे लाइक करते हैं और चैनल पहले है तो सब्सक्राइब जरूर कर देना और वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। तो हम इसको दो साइड से बताने जा रहे हैं। जैसे कि आपके पास में बाइक अगर 20, 25 से 30 हज़ार किलोमीटर पे बाइक चली है, हीरो की कोई भी बाइक हो जो कि 100cc की है, जो ये टाइमिंग किट लगती है, इस वाली बाइक की मैं बात कर रहा हूँ, 25 से 30 हज़ार बाइक चली हुई है और उसके अंदर हमारे टाइमिंग चेन की आवाज़ आ रही है, तो उसके अंदर कितना पार्ट्स चेंज करने से आवाज़ बंद हो जाएगी। तो उसके अंदर चेंज करने के लिए मैं आपको 2 या 3 पार्ट्स को चेंज करने के लिए बोल रहा हूँ। उसके अंदर क्या करिए, एक तो मेन टाइमिंग चेन ख़राब होता है, इसको चेंज कर दीजिए। दूसरे नंबर ये स्पॉकेट आता है इसको, और तीसरे नंबर ये वाला, इस तीनों को चेंज कर दीजिए। लगभग आपको 99% आवाज़ आपकी सही हो जाएगी। नई वाली बाइक के अंदर हम इतनी भी टाइमिंग चेन को सेटिंग करेंगे तभी हमारी टाइमिंग चेन की आवाज़ सही होगी। तो अब आपको मैं और बताने जा रहा हूँ, आपके पास में बाइक है पुराने मॉडल जो कि टाइमिंग चेन की बहुत आवाज़ करती है, उसके अंदर आवाज़ ही रहती है, हम चाहे किट चेंज कर दे तो भी आवाज़ करती। तो उसके अंदर आपको कितना पार्ट चेंज करना चाहिए तभी आपकी आवाज़ सही होगी। तो मैं आपको टाइमिंग चेन का डायग्राम बता देता हूँ, इसको कैसे होती है फिटिंग। तो सभी टाइमिंग चेन को पहले कर देते हैं। ये वाला पॉइंट रहेगा आगे की ओर और यहाँ पे आ जाएगा क्रैंक स्पॉकेट जो कि क्रैंक के फिटिंग होता है, और ये जो स्पॉकेट आता है ये ब्लॉक के अंदर फिटिंग होता है जो कि टाइमिंग चेन को दूरी बनाए रखता है, आपस में मिलने नहीं देता है। और ये स्पॉकेट मेन चीज़ है, हम जब भी टाइमिंग चेन को चेंज करते हैं तो ये वाला स्पॉकेट चेंज नहीं करते, ये हमारी बहुत बड़ी गलती है। तो इसको चेंज, जब आप टाइमिंग चेन का किट चेंज करे हो तो इसको चेंज ज़रूर करिए। और ये स्पॉकेट है जो टाइमिंग चेन को दबाए रखता है, टाइट रखता है, ये यहाँ पे लग जाता है और यहाँ पे दबाए रखते तो चेन टाइट रहती है, इसका काम यही है। और इसको टाइट कौन करता है ये आपको मैं और बता देता हूँ कि ये कैसे काम करता है। तो इसके नीचे ये लगती है टाइमिंग चेन कैम, इसका काम है कि नीचे एक बॉल रहती है जो जिसके अंदर हम इसको कैसे चेक कर लेते हैं। इसके अंदर पेट्रोल डाल के चेक कर लेते हैं। यहाँ पे पेट्रोल डालेंगे, अगर कम हो गए तो ये ख़राब है, अगर कम नहीं हुआ तो ये सही है। तो ये इस टाइप से रहेगा जो कि नीचे एक पाइप जैसा है, उसके अंदर ऑयल रहता है और ये इसके अंदर नहीं जाएगा क्योंकि इसके अंदर दबाव आ जाएगा ये बॉल की तरह। तो ये ऊपर की तरफ सपोर्ट रखेगा और ये वाला पार्ट्स है जो कि ये छोटा स्पॉकेट है, इसके अंदर फिटिंग रहेगा और इसके ऊपर एक लगेगा डॉट रबर। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये बॉल वाला हिस्सा है जो नीचे की तरफ रहता है और ये जो रबर है ये यहाँ पे एन लिखा हुआ आता है, इसके ऊपर रहता है और टाइमिंग चेन को यहाँ पे टाइट रखता है। जब भी हमारे बाइक के अंदर ऑयल कम होता है तब टाइमिंग चेन आवाज़ क्यों करती है मैं आपको दिखा देता हूँ। क्योंकि ये जो पार्ट्स हैं ये ऑयल बाइक के अंदर होगा तभी ये ताकत रखेगा टाइमिंग चेन को टाइट करने के लिए। इसके अंदर जितना ये स्प्रिंग काम नहीं करेगी उससे ज़्यादा ये काम करेगा। तो अब मैंने कई बार बाइक के अंदर, मेरे पास में भी बाइक आती है और अगर आपके पास में बाइक आई होगी तो उसके अंदर इस स्प्रिंग की जगह एक बहुत हार्ड की स्प्रिंग लगाई होती है क्योंकि ये पार्ट्स ख़राब हो जाता है और बार बार टाइमिंग चेन की आवाज़ होती है। सबसे ज़्यादा मैंने महिंद्रा सेंचुरो बाइक आती है उसके अंदर देखा है ये वाला पार्ट्स नहीं है, उसके अंदर हार्ड स्प्रिंग लगी हुई। तो कभी भी आप हार्ड स्प्रिंग की यूज़ ना करें, इसी स्प्रिंग की यूज़ करें। और कब थोड़ा ज़्यादा आवाज़ करती है तो इसको खींच के लगा देती है, प्रॉब्लम सही हो जाएगी। तो इसको क्या करना है, हम ऑयल जब भी कम होगा तो ये क्या है काम करना बंद कर देगा और ये नीचे की साइड में आ जाएगा। नीचे की आएगा तो ये यहाँ पे खूंटी होगी और ये पार्ट्स यहाँ पे आ जाएगा, तो ये टाइमिंग चेन तो लूज़ होगी है। और टाइमिंग चेन लूज़ होगी तब
क्या प्रॉब्लम आती है मैं आपको दिखा देता हूँ। टाइमिंग चेन रूल लूज होगी तो ये टाइमिंग चेन, ये स्पॉकेट है, ये काफ़ी हार्ड चलता है क्योंकि ये स्पॉकेट ऑयल पंप को काम करता है, ऑयल पंप को चलाने के लिए। तो ये टाइमिंग चेन क्या लूज होगी ना तो इसके ऊपर चलने लग जाएगी और ये जितनी भी ये खांच है इसको पूरा राउंड शेप में कर देगी, जैसे कि ये वर्क भी नहीं करेगा। तो इसके बाद में क्या प्रॉब्लम आती है, ये जब वर्क नहीं करेगा तो हमारी बाइक ऑयल सप्लाई हेड के अंदर देनी बंद कर देगी। जहाँ पे वाल रॉकर वगैरह ऊपर लगते हैं हेड के अंदर और क्रैंक के अंदर ऑयल सप्लाई देनी बंद करेगी, क्योंकि हमारी टाइमिंग चेन भी सही नहीं है तो ऑयल सप्लाई कहाँ से देगी। इसके अंदर दो प्रॉब्लम आती है, एक तो क्रैंक के अंदर ऑयल नहीं जाएगा और हेड के अंदर नहीं जाएगा। तो क्रैंक के अंदर ऑयल नहीं जाएगा तो हमारी बाइक को सीज होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, जस्ट सीज हो जाएगी। इसलिए जब भी आपकी बाइक के अंदर टाइमिंग चेन की थोड़ी बहुत आवाज़ आ रही है तो इसको जस्ट चेंज ज़रूर करा दीजिए, चेक ज़रूर करा दीजिए इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। नई बाइक हो चाहे पुरानी हो, पुरानी बाइक के अंदर भी ऐसी प्रॉब्लम आती है। आप सोचोगे टाइमिंग चेन की प्रॉब्लम है, आवाज़ करती है, इससे कोई मतलब नहीं है क्योंकि ये तो चलती तो है, आवाज़ करती है, क्या प्रॉब्लम, परंतु ये प्रॉब्लम ज़्यादा कर सकती है। इसलिए आप इसका पूरा ध्यान रखें। और अगर आपके अंदर पुरानी बाइक है और टाइमिंग चेन की बार बार आवाज़ करती है तो उसको चेंज करने के लिए कम पार्ट्स चेंज बिल्कुल भी नहीं करना है। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये इतना पार्ट्स चेंज कर दीजिए तो आपके अंदर 100% मैं गारंटी के साथ कहता हूँ टाइमिंग चेन की आवाज़ नहीं आएगी, क्योंकि ये पूरा पार्ट्स जो टाइमिंग सेट है पूरा नया आ जाएगा। तो इसलिए टाइमिंग चेन की आवाज़ बिल्कुल भी बंद हो जाएगी। तो आपने देख लीजिए ये कैसे कैसे वर्क करता है। और कोई क्या करता है, ये वाला स्पॉकेट भी चेंज नहीं करता है, क्योंकि ये लोकल टाइमिंग चेन आती है जो कि हीरो के अलावा दूसरी कंपनी, तो उसके अंदर ये कंपनी साथ में नहीं देती जो लोहे का स्पॉकेट आता है। तो इसके अंदर भी मैंने कई बार स्पॉकेट ऐसा देखे है, इसके ऊपर भी खांचा रखी होती है, तो इसलिए इसको भी चेंज कर दीजिए। और इसका काम क्या होता है, जो इसके अंदर ये धार बनी हुई होती है ये टाइमिंग चेन की इस बीच में रखेगी, तो क्या टाइमिंग चेन को इधर उधर जो ब्लॉक है उसके अंदर या इस साइड में हिलने नहीं देगी, इसीलिए ये काम करती है। अगर इस स्पॉकेट का ये धार चली गई है तो ये टाइमिंग चेन की आवाज़ करेगी, क्योंकि टाइमिंग चेन इस जो हमारे पीछे टायर की चेन है वो हिलती है, उस टाइप से हिलेगी और ब्लॉक के अंदर टच होगी तो आवाज़ आएगी। तो इसको भी चेंज कर दीजिए और ख़ासकर इसको चेंज ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि इसके अंदर थोड़ी बहुत भी प्रॉब्लम है तो इसको चेंज जस्ट कर दीजिए। और ज़्यादातर प्रॉब्लम इस स्पॉकेट से आती है। कभी कभी क्या यार, ये जो डॉग लगा हुआ है इसके अंदर 17 नंबर का नट लगता है जो कि चैम्बर के अंदर फिटिंग होता है, तो इसके अंदर ये इसको निकाल देते हैं। इसके अंदर ज़्यादा प्ले होगी तो ये प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि ये टाइमिंग चेन स्पॉकेट के ऊपर तो रहेगी नहीं, यहाँ से नीचे उतर के यहाँ पे आ जाएगी और जो हमारी प्लेट लगी होती है बाहर मैग्नेट प्लेट उसके बीच में यहाँ पे चलेगी। तो क्या है, इससे तो कोई मतलब नहीं होगा, टाइमिंग चेन लूज हो जाएगी। और कभी कभी मैंने देखा है ये डॉग यहाँ से भी कट जाता है, तो इसीलिए इसके अंदर जो प्ले है उसको अंदर वाइसर वगैरह लगा के इसको प्ले पूरा क्लियर कर दे, तभी आपकी टाइमिंग चेन के अंदर प्रॉब्लम दूर होगी। और ये रबर कट जाता है तो भी टाइमिंग चेन, ये रबर एक कटेगा 5 रुपये का है, ये कटेगा ना तो आपको पूरा टाइमिंग चेन को बर्बाद कर देगा। इसीलिए टाइमिंग चेन की थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आने के बाद जस्ट चेंज कर दीजिए। अगर आपको थोड़ी बहुत जानकारी मिली हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, करते हैं वीडियो को एंड।